कथा शुरू होत है, आओ पवन कुमार। राम लखन सिया जानकी, सदा करहु कल्याण सियावर। रामचंद्र पद जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। हनुमान जी हरे, मंगल भवन अमंगल हारी। द्रवम सुदशरथ अजर बिहारी। जय सिया राम। सभी भक्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोहा संख्या 236 से आरंभ करते हैं। राम शैल शोभा निरखी, भरत हृदय अति प्रेम सिया राम। तापस तप फल पाई झिमी, सुखी सिराने ने मुसिया राम। प्रभु श्री रामचंद्र जी के पर्वत की शोभा देखकर श्री भरत जी के हृदय में अत्यंत प्रेम हुआ। जैसे तपस्वी नियम की समाप्ति होने पर तपस्या का फल पाकर सुखी होता है। मास पारायण 20वां विश्राम, नवह परायण 5वां विश्राम। तब के बट ऊंचे चढ़ धाई, कहे भरत सन भुजा उठाई। नाथ देखे बिटप विशाला, पाकर जम्बुर साल तमाला। तब के बट ऊंचे चढ़ी धाई, कहे भरत सन भुजा उठाई। नाथ देखे बिटप विशाला, पाकर जम्बुर साल तमाला। तब के बट दौड़कर ऊंचे चढ़ गया और भुजा उठाकर श्री भरत जी से कहने लगा, हे नाथ, ये जो पाकर जामुन, आम और तमाल के विशाल वृक्ष दिखाई देते हैं। तब के बट ऊंचे चढ़े धाई, कहे भरत सन भुजा उठाई। नाथ देखियं बिटप विशाला, पाकर जम्बुर साल तमाला। तब केवट दौड़कर ऊंचे चढ़ गया और भुजा उठाकर श्री भरत जी से कहने लगा कि हे नाथ, ये जो पाकर जामुन, आम और तमाल के विशाल वृक्ष दिखाई देते हैं, जिन तरु बरह मध्य बटु सोहा। मंजू विशाल देखे मनु मोहा, नील सघन पल्लव फल लाला। अविरल छाह सुखद सब काला। जिन श्रेष्ठ वृक्षों के बीच में एक सुंदर विशाल बड़ का वृक्ष सुशोभित है, जिसको देखकर मन मोहित हो जाता है। जिसके पत्ते नीले और सघन हैं और उसमें लाल फल लगे हैं। उसकी घनी छाया सब ऋतुओं में सुख देने वाली है। जिन तरु बरह मध्य बटु सोहा, मंजू विशाल देखि मन मोहा। नील सगन पल्लव फल लाला, अविरल छाह सुखद सब काला। जिन श्रेष्ठ वृक्षों के बीच में एक सुंदर विशाल बड़ का वृक्ष सुशोभित है, जिसको देखकर मन मोहित हो जाता है। जिसके पत्ते नीले और सघन हैं और उसमें लाल फल लगे हैं। उसकी घनी छाया सब ऋतुओं में सुख देने वाली है। मानहु तिमिर अरुणमय राशि, बिरची विधि संकील सुषमासी। ए तरु सरत समीप गोसाई, रघुवर पर्ण कुटी जहाँ छाई। मानहु तिमिर अरुणमय राशि, बिरची विध संकेल सुषमासी। ए तरु सरत समीप गोसाई, रघुवर पर्ण कुटी जहाँ छाई। मानो ब्रह्मा जी ने परम शोभा को एकत्रित करके अंधकार और लालिमा में राशि सी रच दी है। हे गोसाई, ये वृक्ष नदी के समीप हैं, जहाँ प्रभु श्री रामचंद्र जी की पर्णकुटी छाई है। तुलसी तरुवर विविध सुहाए, कहूँ कहूँ सिय कहूँ लखन लगाए। बट छाया वेदिका बनाई, सिय निज पानी सरोज सुहाई। वहाँ तुलसी जी के बहुत से सुंदर वृक्ष
सुशोभित हैं, जो कहीं कहीं माता सीता जी ने और कहीं कहीं श्री लक्ष्मण जी ने लगाए हैं। इसी बड़ की छाया में माता सीता जी ने अपने कर कमलों से सुंदर वेदी बनाई है। जहां बैठे मुनि गण सहित नित सिय राम सो जान, सुनहि कथा इतिहास सब आगम निगम पुराण सिया राम। जहां बैठे मुनि गण सहित नित सिय राम सो जान, सुनहि कथा इतिहास सब आगम निगम पुराण सियावर। रामचंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय सिया राम। हनुमान जी हरे मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवंश दशरथ यज्र बिहारी। जहां सुजान श्री सीताराम जी मुनियों के वृंद समेत नित्य बैठकर शास्त्र वेद और पुराणों के सब कथा इतिहास सुनते हैं। सखा बचन सुन बिटप निहारी, उमगे भरत बिलोचन बारी। करत प्रणाम चले दो भाई, करत प्रीति सारद सकुचाई। सखा बचन सुनी बिटप निहारी, उमगे भरत बिलोचन बारी। करत प्रणाम चले दो भाई, कहत प्रीति सारद सकुचाई। सखा निषाद राज के वचन सुनकर और वृक्षों को देखकर श्री भरत जी के नेत्रों में जल उमड़ आया। दोनों भाई प्रणाम करते हुए चले। उनके प्रेम का वर्णन करने में श्री सरस्वती जी भी सकुचाती हैं। हर सहि निरख राम पद अंका, मानहु पारसु पायऊ रंका। हर सहि निरख राम पद अंका, मानहु पारसु पायऊ रंका। रज सिद्ध धरहिय नयन ही लाबहि, रघुवर मिलन सरिस सुख पाबहि। हर सहि निरख राम पद अंका, मानहु पारस पायऊ रंका। रज सिर धरहिय नयन ही लाबहि, रघुवर मिलन सरिस सुख पाबहि। प्रभु श्री रामचंद्र जी के चरण चिन्ह देखकर दोनों भाई ऐसे हर्षित होते हैं मानो दरिद्र पारस पा गया हो। वहां की रज को मस्तक पर रखकर हृदय में और नेत्रों में लगाते हैं और श्री रघुनाथ जी के मिलने के समान सुख पाते हैं। देखि भरत गति अकथ अतीबा, प्रेम मगन मृग खग जड़ जीवा। सकह स्नेह विवश मग भूला, कहि सुपंथ सुर बर सहे फूला। श्री भरत जी की अत्यंत अनिर्वचनीय दशा देखकर वन के पशु पक्षी और जड़ वृक्ष आदि जीव प्रेम में मगन हो गए। प्रेम के विशेष वश होने से सखा निषाद राजगुह को भी रास्ता भूल गया। तब देवता सुंदर रास्ता बतलाकर फूल बरसाने लगे। देखे भरत गति अकथ यतीबा, प्रेम मगन मृग खगु जड़ जीवा। सकह स्नेह विवश मग भूला, कहे स्वपंथ सुर बरसाए फूला। श्री भरत जी की अत्यंत अनिर्वचनीय दशा देखकर वन के पशु पक्षी और जड़ वृक्ष आदि जीव प्रेम में मगन हो गए। प्रेम के विशेष वश होने से सखा निषाद राजगुह को भी रास्ता भूल गया। तब देवता सुंदर रास्ता बतलाकर फूल बरसाने लगे। निरखे सिद्ध साधक अनुरागे, सहज स्नेहु सराहनु लागे। होत न भूतल भाऊ भरत को, अचर सचर चर अचर करत को। निरख सिद्ध साधक सब नागे, सहज स्नेहु सराहनु लागे। होत न भूतल भाऊ भरत को, अचर सचर चर अचर करत को। श्री भरत जी के प्रेम की इस स्थिति को देखकर सिद्ध और साधक लोग भी
अनुराग से भर गए और उनके स्वाभाविक प्रेम की प्रशंसा करने लगे कि यदि इस पृथ्वी तल पर श्री भरत जी का जन्म अथवा प्रेम न होता तो जड़ को चेतन और चेतन को जड़ कौन करता। प्रेम अमिय मंदरु बिरहो भरत पयोधि गंभीर मथ प्रगटे सुर साधु हित कृपा सिंधु रघुवीर सियाराम। प्रेम अमिय मंदरु बिरह भरत पयोधि गंभीर मथ प्रगटे सुर साधु हित कृपा सिंधु रघुवीर सियाराम। प्रेम अमृत है, विरह मंदराचल पर्वत है और श्री भरत जी गहरे समुद्र हैं। कृपा के समुद्र प्रभु श्री रामचंद्र जी ने देवता और साधुओं के हित के लिए स्वयं इस भरत रूपी गहरे समुद्र को अपने विरह रूपी मंदराचल से मथकर यह प्रेम रूपी अमृत प्रकट किया है। प्रेम अमिय मंदरु बिरह भरत पयोधि गंभीर मथ प्रगटे सुर साधु हित कृपा सिंधु रघुवीर सियाराम। कृपा सिंधु रघुवीर सियाराम। प्रेम अमृत है, विरह मंदराचल पर्वत है और श्री भरत जी गहरे समुद्र सागर हैं। कृपा के समुद्र प्रभु श्री रामचंद्र जी देवता और साधुओं के हित के लिए स्वयं इस श्री भरत रूपी गहरे समुद्र को अपने विरह रूपी मंदराचल से मथकर यह प्रेम रूपी अमृत प्रकट किया है। जय सिया राम।